रात को अपने बच्चे को पीसफुली सोते हुए देखना हर पेरेंट के लिए बड़ा रिलीफ है, लेकिन कभी कभी उस सुकून के बीच में दांत पीसने की आवाज आती है। इसे हम नाइट ग्राइंडिंग या फिर ब्रक्सिज्म कहते हैं। ये टॉडलर्स और प्री स्कूल चिल्ड्रन में बहुत ही कॉमन है। ज्यादातर बच्चों में ये 6 साल की उम्र तक अपने आप ठीक हो जाता है, लेकिन कुछ बच्चे इसको एडोलेसेंस तक कंटिन्यू करते हैं। इसके मुख्य कारण क्या हैं? टीथिंग पेन, ईयर इन्फेक्शन, माउथ ब्रीदिंग, एनलार्ज्ड एडिनॉइड्स या टॉन्सिल्स, स्ट्रेस या एंजाइटी, स्कूल प्रेशर, एनी चेंज इन द रूटीन ऑफ द चाइल्ड। हर बार टीथ ग्राइंडिंग सीरियस नहीं होती, लेकिन अगर बच्चा सुबह उठकर सर दर्द, जबड़े में दर्द, डिस्टर्ब्ड स्लीप जैसी शिकायत करता है या फिर उसके दांत घिसे हुए लगते हैं, तो यह नॉर्मल नहीं है। अपने पीडियाट्रिक डेंटिस्ट से कंसल्ट जरूर करें। इसके अलावा पेरेंट्स बच्चे की स्लीप हाइजीन और स्ट्रेस रिडक्शन पर भी ध्यान दें। पेरेंट्स इंश्योर करें कि बच्चे का एक प्रॉपर बेड टाइम रूटीन है, काम एनवायरनमेंट है और सोने से कम 1 घंटा पहले स्क्रीन को बंद कर दें। अपने बच्चे को रिलैक्सेशन टेक्निक्स जैसे कि डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस प्रैक्टिस कराएं और एप्रोप्रिएट गाइडेंस और ट्रीटमेंट के लिए अपने पीडियाट्रिक डेंटिस्ट को कंसल्ट करें।